क्या आप भी बार बार बदलते मौसम में बीमार हो जाते हैं? हर महीने सर्दी खांसी जुकाम की समस्या आपको बनी रहती है? एंटीबायोटिक्स और एंटी एलर्जी मेडिसिन इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। आपको जरूरत है नेचुरली अपनी इम्यूनिटी बूस्ट करने की। आयुर्वेद के औषधियों द्वारा आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। आयुर्वेद की पंचकर्मा थेरेपीज जैसे कि नस्य, धूमपान, जलनेति, सूत्र नीति से आप अपने रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्लियर कर सकते हैं। अगर आप भी लंबे समय से सर्दी, खांसी, जुकाम या एलर्जी की समस्याओं से परेशान हैं, तो आज ही विजिट करें आनंद आयुर्वेद एंड वेलनेस सेंटर कोटा।